पूरा भारत अगर आपको सस्ते में घूमना है तो आपको भारतीय रेलवे का सहारा लेना पड़ेगा, क्योंकि इससे सस्ता कुछ भी नहीं। तो एक बजट ट्रैवलर होने के नाते मैंने ट्रेन में बहुत सफर किया है, लेकिन आज जिस ट्रेन में सफर करने वाला हूँ शायद ही मैं अपने लाइफ में ये सफर दोबारा करूंगा। इंडिया में सबसे लंबी दूरी तय करने में इस ट्रेन का रैंकिंग है फर्स्ट, वहीं पूरे वर्ल्ड में इसका रैंकिंग है 24th। ये ट्रेन अराउंड 75 घंटे में 4219 किलोमीटर की दूरी तय करती है। इस ट्रेन को 2013 में स्वामी विवेकानंद के 150वीं जयंती के उपलक्ष्य में शुरू किया गया था। ट्रेन का नाम है विवेक एक्सप्रेस और ट्रेन नंबर है 22504। ये ट्रेन डिब्रूगढ़ से खुलती है जो कि असम में है और कन्याकुमारी तक